जय जी क्या चल अपने तो ठीक ठाक होंगे। आज मतलब आज यहाँ पे आ जाना थोड़ा सा बाइक का कराने, ठीक है। तो बाकी बाइक का शेयर काम कराना है तो आगे आगे पीछे जाएंगे जो आपको दिखाएंगे। तो बाकी अभी कॉल करते हैं ना, बातें फिर करते हैं, ठीक है। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। हेलो मैं ब्रो, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल? ठीक है करम। अरे बता तेरा नंबर कौन सा मैंने? ओ अंदर बता। ओ तेरी दरवाजे बंद कर दी। अंदर बता कर रहा हूँ ना। तो मेरा फ़ोन बंद हो गया, मैं क्या करूँगा फिर? दोनों व्हाट्सएप वाला ही नहीं, ये वाला। अच्छा सफाई सफाई मारी यहाँ। जाना आपको पता, झूठ जाना है, झूठ हाँ जाना है। इसका कहाँ ये देखना, सबसे बड़ा ये शू अपने जोर में चलता मसली। ये तो करा के जाऊंगा इसको। चलो वॉश कराते हैं, उसके बाद देखते हैं आगे क्या होता है, ठीक है। चला बैठ। अली से बात नहीं तेरी? अली फिलहाल तक कोई पता नहीं चलता। चल ठीक है, मिलते हैं फिर। बात मैं सोच रहा हूँ यार, ये तो लगा था ना बाइक, लगा था, पता नहीं क्या हुआ था ये। अब ये जगह गंदी लग रही है, तो लिखवा ला नू कुछ इस जगह पे। क्या लगा यार? ये पता नहीं क्या लगा था मेरे ख्याल से। मैं कह रहा उधर वो लिख लूँ 20 लिख लूँ। भाई तो लिखा आ जाएगा, लिखावट आ जाएगी, लिखा नहीं नजर नहीं आएगा। वो टाइट कर राज गए सारे स्लिप कार के अंदर, रोड तक नहीं आदत नहीं होना। चलो तो सामने वॉश कराना बाइक, फिर देखते हैं। चला हुआ है, मजदूरी दे दी अंदर। चला हुआ सज्जा में पकड़ो, आराम से भैया ना, आराम से नहीं होता बन रहे हैं। तो बाकी क्या करना है ब्रो? उधर अपने बाइक वॉश हो जाए ना जी। उसके बाद जाना है इसका ट्यूनिंग करानी है। बाकी के छोटे मोटे काम करने हैं, बाकी आगे देखते हैं, आपको बताते हैं क्या करना है साथ। तो हमारे साथ रहिएगा, देखते हैं आगे क्या होता है। क्या क्या होता है। क्या मैं जल्दी फिलहाल खान साहब बाद में कर डीजल रहे हैं मारना है इसको, हमारी लारी को लारी को बना रहे हैं ठीक करके। यार दो सजा रहे हैं। दो रहे हैं ठीक करके। क्या बस ब्रो क्या बोलते हैं इसको, एफ16 का नाम दिया जाए। हमारे पास एक 70 भी बैठा हूँ, उसमें भी कभी कभी ट्रैवल करते हैं। मंडी को जहाज में आया होता तो देखते हैं क्या बनता है। तो यार ये साफ साफ हो गया। कड़ी कड़ी उसका बटन हिल गया। नहीं चार्ज लगी, चार्ज उतार तो ऑन ही नहीं होती। मैं घर जाके दिखाऊंगा। अरे ये धुल गया, टाइम भी बहुत लेट हो गया। अभी चलते हैं यहाँ से, इसका पेट्रोल शेट्रोल लगाते हैं, तो आगे चलते हैं, देखते हैं आपको साथ साथ ही। अरे ब्रदर से कपड़ा मारो ना बस, मैं उसका काम कपड़ा नहीं चढ़ रहा बाइक। ये तो मैंने आगे जाना, मेरा तो फिर बाइक गंदा हो जाएगा पूरा, वो बाइक तो फिर गंदा हो जाएगा पूरा। ओ यार ये क्या यार, बाइक कंडीशन मारी गई बच्चे। सामने आ अरे ये भी हम जा रहे हैं रास्ते में सारा मैंने याद किया तो क्या चीज। ओ आप ले ले, अब आगे जाना है ना, आना जाना है ना बाइक पे।
आगे जाते हैं, फिर मिलते हैं आप लोग भाईजान। जल्दी रामी हम पहुंच गए, देखते हैं क्या होता है सीन पार्ट। ओए गाइस 2 मिनट वेट करना पड़ेगा आपको। अब किधर है? ओ हेलो हेलो हेलो, ये शॉप ही है ना? नहीं अगली अगली, सॉरी सॉरी मैं भूल गया, ये शॉप है। ओ फैन जान बड़ा रश हुआ। अभी तो पहुंचे तो हैं, अभी रश बहुत है अच्छा खासा, लेकिन देखते हैं क्या होता है उसके बाद। अभी उसको कराना तो पड़ना होगा, देखी जाएगी, देखते हैं। अभी 2 बाइक खड़े हैं, अभी बढ़ रहे हैं। तेरा क्यों नहीं आ रहा? क्यों रो रहा देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। है? गर्मी है गर्मी। पंखा तो चल रहा है, फिर इतनी गर्मी आ रही है। अयोध्या में इधर एसी तो नहीं लगा के दे सकते। देखते हैं इसको कहाँ कहाँ भी रहता है। 2 बाइक रहते हैं, फर्स्ट बार नंबर हमारा। ऐसे तो बढ़ जाएंगे। तो सब मैग्नेट सील लेने हैं, पहले वापस जाना पड़ेगा तो पता करेंगे। छिले सील है कितने की है? और छल्ले के साथ कितनी की होती है? 450। मैं पता कर रहा था, आगे पता करके आए उससे, महंगा पड़ जाएगा साहब। ऐसे ही अन्य वाले के 250 रुपये की सील है, तो छल्लों के साथ 450 रुपये। बड़ा महंगा काम हो जाएगा यार, कम खर्चा करा। इतना खर्चा मैंने अपने ऊपर नहीं किया जितना से वो कर चुके हैं यार। महीने का हमारे ऊपर 300 खर्चा होता हमारे, तो क्या मॉडर्न दे। गर्मी है तो बाइक पे कौन से एसी लगे हुए हैं। अल्लाह ताला कहता है गर्मी की वजह से काम ना छोड़ा करो बच्चे। काम दे उसको देगा। एसी वाला एसी रिपेयर, एसी का मैकेनिक बन जा। अंदर काम हो पर काम ही कर। तेरे छल्ले भी दे दें यार, छल्ले भी दे देंगे ओरो कंपनी के। ओ आ रो जो भी है, मैंने बचपन में ओरो ना रेजर का नाम सुना था, बड़ी मशहूर थे रेजर थी। किसके पास खोला है? ये नीचे कितने हो गए टोटल? 4.5। वैसे से क्या यार 500 से हमसे ले लिए, पकड़ ना। चाबी किधर भाई की? हाँ देख रहे हैं, चाबी नहीं है मेरे पास भाई, चाबी गुम होगी काम हो जाए। चाबी गई थी बच्चे अभी काम से, फिर बड़े रहते हैं हम लोग। पहले निकलने वाली करी रखो ध्यान, तो मतलब बहुत दूर थी। अभी किधर से निकालेंगे हम? भाई को खौफ ही नहीं है। हाँ भाई कार साहब आप आ जाओ। मेरा जी एमएनएस भागने वाली। इस बैंक के चक्कर में हमने ये इतना बड़ा तमाशा झेला है। उधर क्या बैंक कोई अब इसमें रेटिंग सर्विस ही ना हो, फिर क्या करेंगे बच्चे? बैंक पकड़ा है थोड़ी बात। बम से उड़ा दूंगे इसको। चल रहा ना पर पकड़ चल रही सही पकड़ा क्या तेरा, तू भी सीख ले। ब्लॉग बनाने की आगे इतना शौक कोई चलो पास कर दे साथ 5-10 मिनट काम चलेगा।
दूसरी वाले ने तो हमें पैसे देने से इनकार कर दिया, कहती है आपका कार्ड ही गलत है एटीएम में यार। एटीएम है लेकिन ऑप्शन नहीं है ना किस चीज का? वीज़ा का। ऐसे ही चल रहा है 26 पे यार, दान देने 26 पे। ठंडा है ना, तू नीचे खड़ा हो, पकड़ दूंगा पैसे निकलवा दे फिर आपको। अभी ऑन किया, पहले बंद नहीं खो दिया भजन। आपने ना इस बैंक से पेमेंट नहीं निकाली, कौन बैंक है वो? बैंक इस्लामी 2 नंबर बैंक है, पैसे नहीं देता वो। 26 पे बैठ जाए नीचे, कैमरा तो नहीं लगा लगा बच्चा राज इस्लामी को। भाई सर मुझे जिसमें 24 मिनट लगा था आते साथ बारी आएगी। आप कैसा फील कर रहे हैं? ऐसे एक बात होता है ना, आपको कुछ करेंगे कान में रिंग नहीं मिल रहा यार, रिंग कहाँ से मिलेगा अभी? जैसे क्या हाल है, इसका रिंग होगा नहीं, ये डील कराएगा। ये फिरा हुए बच्चे, अब आगे किधर दुकान नहीं। चल यार देखते हैं, मिलता है नहीं मिलता, फिर देखते हैं साहब क्या होता है। एक छोटी सी रबड़ ने इतनी खुआरी कराई, कितना चल के आए वो? अच्छा खासा चलना पड़ा इस चक्कर में। घंटा हो गया हमारा भाई के खोला, अभी तक हमारा भाई की सेट नहीं हुआ। 1:30 बजे ऐसे 2 घंटे, 1 बजे ऐसे देखेंगे। चलो देखते हैं क्या हिसाब किताब होता है। हाँ यूरो का प्लास्टिक है। मार्ट मुड़ आगे कोई 5 घंटे बाद हमारा बाइक सेट हो गया फिलहाल, तो अभी चलते हैं, कोई देखते हैं क्या कोई कार्रवाई शरवाई होती है। हमारे पास तो हालात माड़ी चल रहे थे, फिलहाल देखते हैं क्या होता है, आगे चलते हैं फिर हिसाब किताब। बैठ जाए यार, चलो आगे जाते हैं फिर आपको बताते हैं, ठीक है? अच्छा जी, सारे कटे कुटे मुका के अभी फ्री हो गए हैं, अभी निकालते हैं बाइक, तो फिर देखते हैं साफ साफ फ्री हो। अभी निकलते हैं फिर आपको बताते हैं क्या होता है सीन बात, ठीक है? अच्छा अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या चल है यार? अभी हमारा इधर चक्कर लगा सदर का, हमारे प्यार से भाई को थोड़ा सा काम था, मेरे चलो भाई काम। फिर अस्सलाम वालेकुम शुरू कर देते हैं। ओ यार हम बंद थोड़ा सा आगे सलाम नहीं करते भाई, आपको सलाम तो आपसे ख़त्म है हमारी, ठीक है? बाकी हमारे यहाँ छोटा सा काम है वो करते हैं, उसके बाद हम टोटली फ्री। भाई ने सही अल्फाज मांगे, ये पर्ची मुझे दे दे। अच्छा भाई आपका काम हो गया जल्दी यार, लेकिन अब तबीयत खराब हो गई है। मेरा कहाँ से काम हुआ? आपको मुझे काम नहीं हुआ तो हो जाएगा ना तेरा शाम का, क्यों नहीं हुआ? हो जाएगा ना शाम को, क्यों नहीं हुआ? हो जाएगा, मुझे क्या पता। मैं पिंडी छोड़ रहा हूँ। अच्छा शाम को, जी शाम को इंशाल्लाह। अभी यहाँ से तो तबीयत खराब होगी, यहाँ से करीबन 10 मिनट के अंदर अब हमने घर पहुँचना है। उसके बाद अब ब्रेक बस गाड़ी लगेगी डायरेक्ट, जो मेरे इलाज चल रहे हैं। गरम दोबारा आ गया। डोंट फॉल फॉर फेक कोरियर कंपनीज का ये स्कैम है यार, वापस चलो। ठंडा है, एसी लगा हुआ है यार। चल मकान है। क्या कर गया बाद में आएगा शाम को जिम, चलते हैं जिम, फीस जमा करा ले, गाड़ी दे दे। चल ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।